माय नेम इज़ डॉक्टर गौतम समादर। यू आर वाचिंग वेलनेस टीवी। आज का हेल्थ टिप में मैं डिस्कस करने वाला हूँ एक कंडीशन जिसको बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। रात को जो लोग रात को सोते हैं और उन लोग स्नोर करते हैं, उनका एक प्रॉब्लम होता है। उन लोग उसकी सांस रात को डीप स्लीप में रुक जाती है, उसके कारण उनका ऑक्सीजन गिर जाता है और उसके कारण काफ़ी हार्ट का प्रॉब्लम होता है, हार्ट अटैक, हाई ब्लड प्रेशर, कंजस्टिव हार्ट फेलियर। तो ये इंडिया में इसकी सुविधाएं काफ़ी कम है और मैं चाहता हूं क्या ये अवेयरनेस आपके टीवी से बढ़े। और लोग सोचते हैं क्या स्नोरिंग या खराटे एक बिनाइन चीज़ है, बट मैं ये आपको बोलना चाहता हूँ कि इसके कारण काफ़ी हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं। तो यदि राजस्थान में और स्पेशली उदयपुर में इसकी सुविधा हो जिससे ये बीमारी की डायग्नोस्टिक, और ये बहुत सिंपल डायग्नोसिस है, इसमें कोई ज़्यादा पैसे नहीं लगते हैं। एक छोटा सा यूनिट उनको रात को पहनना पड़ता है, उससे पता चलता है कि कितने बार उनकी सांस रुकती है। और एक बार वो डायग्नोस हो जाए उसका ट्रीटमेंट काफ़ी इजी है। एक मास्क लगाते हैं नोज़ पे, उससे पॉजिटिव प्रेशर देते हैं, उससे उनकी एयरवे खुल जाती है। तो ये चीज़ यदि आप लोग सबको अवेयर करें, इसमें काफ़ी लोगों को लाभ होगा।